subscribe my channel Technical Aman Sony G and Paris Bell Icon. एक साइड को और ऊपर से रहेगा ये स्पीकर, इस तरीके से लगाना है। चलिए इस लगाते हैं, कनेक्शन कैसे करना है और लगाने है। इसके अंदर स्विच लगानी है, रेडी वगैरह लगानी है, रेडी लगानी है, स्विच लगाने हैं, जो कुछ भी है। ये रहा स्विच, एक छोटा स्विच की भी जरूरत पड़ेगी आपको, और आपको कुछ वायर और एक ये बॉक्सी केबल। मैं सबसे पहले भी बता देता हूँ, जो इसके अंदर आईसी लग रही है ये 2025 आईसी है इसके अंदर जो लगी हुई है, देख सकते हैं। और इसके कनेक्शन जो है इस तरीके से करना है। इसकी काउंटिंग इधर से स्टार्ट होती है, जो काउंटिंग है वो इधर साइड से शुरू होती है। 1 2 3 चौथी 5वीं ग्राउंड, 6 7 8 9वीं ग्राउंड, 10 11 12 13 ग्राउंड, 16वें पे 16वीं सप्लाई ग्राउंड का ग्राउंड। और ये जो है स्पीकर की तार है, इस वाले पे जुड़ेगी 15वें पे और इधर से 7वें पे। तो इसका ख्याल रखना है, स्पीकर की तार और ये ग्राउंड की दोनों ये हो गई। और उसके बाद जो ये है, एक तो इसमें से भी यहाँ ग्राउंड जुड़ गई है, एक ये ऑडियो के लिए जो 10वें नंबर पे ऑडियो के लिए जुड़ी है। ये पूरी 5 वोल्ट है, आप 5 वोल्ट की लगाएं, बैटरी कोई सी भी ले सकते हैं, 5 वोल्ट की लगानी है, बस इतना याद रखना। तब इस पर 2 तार जोड़ लेते हैं। 5 वोल्ट की ग्राउंड की तार है। इसके लिए एक जगह बनानी है जहाँ ये फिट हो सके, जहाँ पे ये लग सके इस तरीके से। यहाँ पे एक छेद करना पड़ेगा इसको लगाने के लिए, तो चलिए एक छेद कर लेते हैं यहाँ पे। इस तरीके से आपको देखना है इसको कि ऊपर को ऑफ नीचे को ऑन। उसी तरीके से आपको एक और लगाना है यहाँ पे, जिसमें एलईडी लगेगी, यहाँ पे एलईडी लगेगी। एक साइड चार्जर लग गया, अब एक साइड एलईडी के लिए करना है, यहाँ एलईडी लगेगी। यहाँ पे लग जाएगी इस तरीके से दोनों एलईडी। आपको ये गोला काट लेना है इस तरीके से और इसको इसके ऊपर लगाना है अच्छी तरीके से इस टेप के सहारे। ब्लू एलईडी का जो कनेक्शन है वो ऑन ऑफ स्विच पे देना पड़ेगा यहाँ पे। इस तरीके से आपको कनेक्शन करना है। मैं बता देता हूँ हुआ क्या है। ये जो यहाँ से सप्लाई आएगी इसमें से जाएगी, ये एलईडी के लिए चली जाएगी। जो ये वाली है ये तो एक एलईडी की चली जाएगी, और ये जो है एक और डायोड जहाँ लगा हुआ है ये बैटरी पे जाएगा चार्जिंग करने के लिए बैटरी को। और यहाँ एक ग्राउंड की तार जुड़ेगी जो ग्राउंड से ग्राउंड पे ही रहेगी।
जो कि यहाँ भी जाएगी ग्राउंड की तार। करना क्या हमें, ये जो है यहाँ तक का कनेक्शन हो चुका है, ये इसके अंदर डायोड का भी, ये जो है ये बैटरी पे जाएगा, ये वाला डायोड यहीं पे जुड़ जाएगा ये भी। ये चार्जिंग के समय लाल जल रही है और ऑन कर देंगे तो ब्लू।